हेल्थ सर्विस की तरफ से सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को एडवाइजरी जारी की गई है। इसमें कहा गया है कि 2 साल से कम उम्र के बच्चों को खांसी या जुकाम की सिरप बिल्कुल न दें। 5 साल से कम उम्र के बच्चों में भी खांसी का सिरप आमतौर पर न देने की सलाह दी गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी एडवाइजरी में कहा गया है कि 5 साल से अधिक उम्र के बच्चों में सिरप तभी दें जब डॉक्टर सलाह दे। यह एडवाइजरी आज इसीलिए जारी हुई क्योंकि देश के 2 राज्यों मध्य प्रदेश और राजस्थान में खांसी का कफ सिरप पीने के बाद 11 बच्चों की